निशु भाई की एक वीडियो ने इंडिया में और भी नए नए ट्रैक्टर स्टंटमैन बना दिया, क्योंकि निशु भाई ने अपनी एक वीडियो में बता रखा है कि ट्रैक्टर को कैसे आगे से उठाया जाता है। तो चलिए फटाफट मैं आपको वीडियो क्लिप दिखाता हूं, लेकिन उसे देखने से पहले आज भी जो भाई निशु भाई को दिल से चाहते हैं, मैं सभी लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों ये रहा वो वीडियो। कौन सा गियर लगाते हो तो एक बार चेक कर लो भाई। ये वाला गियर लगाते हैं, यहाँ से टॉप चौथा गियर, ठीक है, और यहाँ से पहले आगे पे जाके फिर पीछे पे जाके फिर अगला गियर लगाते हैं, तो ट्रैक्टर एकदम आगे से खड़ा हो जाता है। क्लच की इसमें कोई सेटिंग नहीं होती, क्लच नॉर्मल जो होती है अपनी वो चल जाती है। और जब ट्रैक्टर खड़ा हो जाता है तो वो ट्रैक्टर दबने लग जाता है। ये लगा लो कोई और भी होता है, तो ऊपर जाने के बाद मैं इसका तीसरा गियर लगा देता हूँ घुमाते टाइम। तो ये प्रोसीजर होता है।